Hey guys, what's up? Welcome to the vlog. Right now it's I think 6:40 p.m. or something. Sunset has just happened. I was busy the entire day today. So although I wanted to vlog but just couldn't, you know. I have been out I think since 6:30 in the morning. First I shot a really good project with a dear friend of mine, Your World My Lens, Zayed Salman. If you're not following him on Instagram, you should, because he does some brilliant job. Your World My Lens, I'll leave a link of his Instagram profile below. And editing that entire video and shooting the entire video took a lot of time, and I got free at about I think 2:30, 3-ish, or was it 3:30? I don't remember. So uske baad bas thoda yahan wahan gaya, because I wanted to chill. I had some coffee and now I was in India Gate. I took some pictures and now I thought, you know, why not vlog a little, because I wanted to vlog. You know, I feel good when I vlog. I feel very positive inside within me when I vlog. So I thought, let me vlog and just generally, you know, chill, talk to you guys, because it's been I think 2 or 3 days that I really vlogged. Although yesterday you must have seen the unboxing video of the EOS RP from Canon, but then again, you know, vlogging ka jo apna maza hai wo kuch aur hi hai. So अभी चलते हैं घर की तरफ एंड आपको थोड़ा बहुत दिल्ली दिखाता हूँ जितना आपको देख दिखा पाता हूँ, बिकॉज अभी थोड़ी देर में रात हो जाएगी, उसके बाद तो क्या ही दिखेगा. बट चलते हैं, लेट्स ड्राइव एंड सी वेयर द रोड्स टेक अस. I truly feel, you know, Delhi is really nice to drive once it's past sunset. Although I love the city's roads anyhow, irrespective of whether the sunset has happened or not, whether it's summers or winters or whatever, I've always loved Delhi. And मैं हमेशा ये लोगों को कहता हूँ, you know, काफ़ी लोग मुझसे कहते हैं मेरी pictures देख के, मेरे photos देख के, कि आपको शायद दिल्ली से बहुत प्यार है. मैं कहता हूँ हाँ, मुझे प्यार है. ऑफ कोर्स यहाँ के लोग थोड़े से शायद रूड है, थोड़े से शायद डायरेक्ट है. मैं रूड नहीं कहूँगा, they're a little direct, but you know, that's how Delhi is, and I have always loved Delhi. मैं आप लोगों से जानना चाहूँगा, वेदर यू लाइक योर सिटी और नॉट, एनी सिटी यू माइट स्टे एट, वेदर यू लाइक द प्लेस, इफ़ यू लाइक द प्लेस, व्हाई डू यू लाइक द प्लेस. आई वुड वांट टू नो द रीज़न एज वेल. लाइक आई सेड, मुझे दिल्ली पसंद है फॉर मेनी रीजंस, राइट फ्रॉम द दिल्ली विंटर्स टू इट्स एक्सेसिबिलिटी टू द हिमालयाज. यू नो, पहाड़ इतने पास है दिल्ली के कि मुझे सोचना नहीं पड़ता है कि कब जाना है कब नहीं जाना है. जब मेरे पास वक्त होता है मैं बस निकल पड़ता हूँ. एंड ऑफ कोर्स आई हैव मेड अ लॉट ऑफ गुड फ्रेंड्स हियर, आई हैव मेड अ लॉट ऑफ गुड पीपल हियर, आई हैव मेड अ लॉट ऑफ गुड रिलेशनशिप्स हियर. वो एक बहुत बड़ी चीज़ है एक जगह को अच्छा या बुरा बनाने में. यू नो, द एक्सपीरियंसेस दैट यू हैव हियर, आई मीन एनी सिटी, बी इट एनी सिटी, द एक्सपीरियंसेस दैट यू हैव, आई थिंक दैट चेंजेस योर लाइफ टू अ सर्टेन एक्सटेंट. दैट मेक्स यू हु यू आर, यू नो, दैट डिसाइड्स योर कैरेक्टर. दैट इज समथिंग विच इज रियली इंपॉर्टेंट, द काइंड ऑफ पीपल दैट यू हैव इन योर लाइफ, द काइंड ऑफ फ्रेंड सर्कल दैट यू हैव. सो यार, लेट मी नो, what do you like about your city and for how long have you been in the city? Main Delhi mein aaya hu kareeb I think 12 13 saal ya 14 saal se ho gaye hain, but eventually I fell in love. Of course shuru mein kisi bhi shehar ko apna banane mein thoda waqt lagta hai, but once that familiarity develops you definitely fall in love with the city. Guys, abhi main bas aap logo se baat kar hi raha tha ki Vikram ka call aaya, and Vikram has to go to a birthday party here in Delhi somewhere, Delhi, because he stays in Gurgaon. तो वो आ रहा है यहाँ, ताज सीसरी के आसपास था मैं, तो मैं ताज सीसरी में वेट करता हूँ. लेट हिम कम एंड इफ पॉसिबल आई विल मेक यू गाइज मीट हिम, बिकॉज इसकी जो बैटरी है मेरे कैमरा की वो भी इट्स अबाउट टू रन डाउन, सो बिकॉज पूरे दिन आज शूट किया है. एंड इफ पॉसिबल आई मेक यू मीट हिम, और अदरवाइज आई विल सी यू प्रॉब्ली स्ट्रेट एट होम. लेट्स सी, व्हेन ही कम्स इट्स ऑलवेज फन, सो लेट हिम कम. इट्स बीन अ रियली लॉन्ग डे, इट्स बीन अ रियली टायरिंग डे. आई होप दैट द एंटरटेनर, सो कॉल्ड एंटरटेनर, एंटरटेन्स ऑल ऑफ अस. गाइज, भाई साहब आ गए हैं बहुत दिनों बाद, और ताज सीसरी में बैठे थे. कॉफी मैंने पी, इसने नहीं पी, तो अभी बस हम चाय वाली भक्त हैं, चाय वो ढूंढ रहे हैं. यहाँ पे ढूंढ क्या रहे हैं, मतलब है चाय वो सरोजिनी नगर के आसपास, तो वहाँ चलने का प्लान है. उससे पहले थोड़ा हम संडे नाइट का मजा ले रहे हैं, चक्कर मार रहे हैं यहाँ वहाँ, और गुफ्तगू कर रहे थे. बहुत इंटरेस्टिंग गुफ्तगू करी, और इसने अबाउट गुटरगू, और इसने दिखाया कि यूट्यूब पे कैसे, मतलब मेरे वीडियो पे ये चैटिंग कर रहे हैं. रुचि, इफ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो, तुम और विक्रम तो चैटिंग में लगे हुए हो, मेरे को अभी दिखाया इसने. मैंने कहा बहुत अच्छा है यार, और इट्स गुड दैट यू नो वी फाउंड न्यू फ्रेंड्स एंड न्यू कनेक्शंस थ्रू यूट्यूब. बस तो चाय पीने के लिए, अगर मिलती है हमको चाय कहीं, मैं तो नहीं पीऊंगा, भाई साहब पियेंगे. नहीं तो कोई आ जाए तो बना के पिला. अरे नहीं नहीं यार, मतलब आप हर चीज को वहां मत घुमाया करो यार, मतलब रैंडमली बोला है.
हाँ जी, सो वी हैड चाय, कहाँ पे चाय पी हमने विक्रम? क्या चाय स्टोरी पे? चाय स्टोरी, हाँ चाय स्टोरी पे चाय पी और सरोजनी नगर से निकले, एंड नाउ ही विल ड्रॉप मी टू ताज सीसीडी, वहाँ पे मेरी गाड़ी पार्क्ड है, और बस वहीं से फिर तेरे को कहाँ जाना है? बर्थडे पार्टी? नहीं, मेरे को ऐसे कहीं घूमने जाना। कहाँ जाना है बता दे। मेरे बर्थडे पार्टी में जाना है। बर्थडे पार्टी में जाना है विक्रम को, एंड आई विल मूव टूवर्ड्स होम बिकॉज मैं सुबह से बाहर हूँ, और फिर कब मिलेंगे क्या नहीं वो करते हैं प्लान कुछ बढ़िया सा। अब तो बस बड़ा ही प्लान करना है, छोटे मोटे प्लान हो गए बहुत, ऐसी की तैसी। कुछ बढ़िया प्लान करना है विक्रम, अब करेंगे हमारी। तो गाइज वी आर बैक एट द सीसीडी, टाइम टू एंड द व्लॉग। छोटा सा व्लॉग था ये, बट इट्स गुड टू ऑलवेज मीट हिम एंड इट्स गुड फन। चाय पे हमने बहुत सारी चर्चा की, बहुत मस्ती मारी, वो मैंने दिखाया नहीं। मोदी जी तो पता नहीं क्या कर रहे हैं। सॉरी अबाउट दैट पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट। एनीहाउ लेट्स नॉट गेट इनटू ऑल दैट पॉलिटिक्स, लेट्स एंड द व्लॉग हियर। कल अगर विक्रम मिलता है, कल एक नया ब्लॉग आया, नहीं मिलता है ट्राई एंड ब्लॉग, बिकॉज कल का सीन थोड़ा डिफरेंट है, कल शाम को थोड़ा सा बिजी हूँ। दिन में अगर भाई साहब मिलते हैं तो वील ब्लॉग। चलो गाइस आई एंड द ब्लॉग हियर, और होपफुली कल मिलेंगे। टेक केयर, बाय बाय।